हेलो एंड वेलकम। आज की द लेटेस्ट स्टोरी में हम बात करेंगे गुजरे जमाने की। गुजरे जमाने में आपको पता है एक बहुत बड़ा स्किल था टाइपिंग का। वो टाइपराइटर जिसने कई लोगों की सरकारी नौकरियों में जगह बनाई, कई लोगों की तारीखें आगे बढ़ाई, कई लोगों के शादियां की, कई लोगों का जीवन बनाया। और उन्हीं टाइपराइटरों के जगह उसी संग्रहालय पर आज हम जा रहे हैं। आज हमारे साथ हैं अंकित एडवर्टाइजिंग के मालिक राजेश शर्मा जी। राजेश शर्मा जी का खुद का एक इंस्टीट्यूट था, शर्मा टाइपिंग्स। मेरे पिताजी का। पिताजी उन्हीं को आगे बढ़ाया सर ने। सर कब से शुरुआत थी ये? मुझे तो मतलब मैं जब छोटा था, मतलब पिताजी ने तो शुरुआत तो अपना करियर इसी से चालू किया। मतलब ऐसे छोटा सा टाइपिंग मशीन लेके जी, और वो कोठारी मार्केट में बैठते थे। उसके पहले शमशीवीर में बैठते थे। फिर बाद में उन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के बाहर एक दुकान ली जी। और मैं भी जब 9th-10th में था तो मैं वहाँ पर जाके काम करता था, सीखने के लिए कोशिश करता था। अच्छा। वो बड़े भैया मेरे जो है मानू भैया, वो और मेरे पिताजी माधव प्रसाद जी, तो वहाँ से हमने टाइपिंग से मेरा परिचय जो है टाइपिंग से मतलब बचपन से ही, बाल्यकाल से ही जी। तो दोस्तों आज चलते हैं, दर्शकों देखते हैं विभिन्न प्रकार के अलग अलग देशों के सर ने संग्रह किए हैं और हम उनसे रूबरू होते हैं और उनको बहुत करीब से देखते हैं। आपको मेरे घर में आपका स्वागत है। बसंत जी, ये है एक रॉयल मशीन है। ये अमेरिकन मशीन है और 1920 का मशीन बना हुआ है ये। अच्छा, इतना पुराना? हाँ जी। ये मतलब सबसे पहले वाला मॉडल है? ना, इससे पहले भी इससे पुराने मॉडल भी हैं जो अभी मैं आपको दिखाऊंगा जी। दर्शकों चलते हैं, आज इस खजाने में ढूंढते हैं कितने रत्न निकलते हैं यहाँ से। ये कोलंबिया मशीन है, जर्मनी का मशीन है। हाँ। ये थोड़ा उस टाइम बड़ी साइज का था। ये तो स्टैंडर्ड मशीन है जो ऑफिस काम में आती है। और ये भी 1940 का मशीन है। अच्छा। ये जो मैंने आपको भी रॉयल मशीन दिखाया था, इसमें खासियत है, इसको देखिएगा यहाँ पर बेल्जियम ग्लास लगा है। अरे वाह। और अगर आप मैं इधर से मोबाइल का लाइट देता हूँ तो आप देखिए मशीन का जो मैकेनिज्म है, हाँ, वो कितना शानदार है कि आप वहां से बिल्कुल क्लीन मशीन है। अगर मैं कांच हटा दूंगा और इधर से हाथ डालूंगा तो उधर हाथ में निकाल सकता हूँ। अरे वाह, बहुत सुंदर। हम मंदिर में जाते हैं, नाना प्रकार की मूर्तियां हमें दिखती है। वैसे ही सरस्वती के पुत्र के यहाँ आज देखिए एक से एक बढ़कर टाइपराइटर जो सजा रहे हैं और जो ऊर्जा दे रहे हैं शिक्षा की, कला की, क्रिएशन की और कैरियर की। इन्हीं कीवर्डों से लोगों अपने कई सरकारी संस्थानों में जॉब किया, कई लोगों ने इसकी शिक्षा ली। आज ये धरोहर श्री राजेश शर्मा जी ने संभाल कर रखी। सर आपको साधुवाद कि आपने समाज के लिए, सोसाइटी के लिए और आने वाली पीढ़ी के लिए इतना भव्य कलेक्शन और इतना महंगा कलेक्शन आपने सजा कर रखा। आने वाली पीढ़ियां आपको साधुवाद देगी, आपको बहुत शुक्रगुजार रहेगी आपकी। मुझे खुशी होगी कि वो लोग सब इसे देखें और इसका आनंद लें और जानकारी लें कि आज जो कंप्यूटर युग में है उसकी शुरुआत कैसे हुई और धीरे धीरे वो टाइपराइटर से कंप्यूटर तक कैसे पहुंची और आज उसके बाद हम मोबाइल में सब चीज़ें देख रहे हैं। टाइपराइटर मोबाइल में है। जी। आइए आपको और मशीनें दिखाते हैं। इटली का मशीन है, वैलेंटाइन मशीन, इसका नाम है वैलेंटाइन।
और ये अपने ज़माने का जो आज मैक है, एप्पल मैक जो है, और एप्पल का जो नाम है उस ज़माने में 1950-60 के ज़माने के अंदर ओलिवेटी मशीन का नाम होता था, और उसका एक मॉडल जो है वैलेंटाइन, वो ये मशीन है। बड़ी खूबसूरत डिजाइन की हुई, बड़ी अलग तरह की मशीन है, और कलर भी कितना शानदार है। देखिए फाइबर है ये फाइबर में है। अच्छा, और मैकेनिक अगर टेक्निकली देखें तो मशीन चलने में बहुत अच्छी नहीं है, नहीं पर इसका जो डिजाइन और लुक और इसका प्रेजेंटेशन और इसका जो प्रमोशन किया था कंपनी ने, उसके कारण ये पूरी दुनिया की आज भी सबसे चहेती मशीन है। हर टाइपराइटर चाहने वाला व्यक्ति अपने कलेक्शन में इजी कैरी कर सकता है, शायद सूटकेस वगैरह होगा इसका। सूटकेस इसका बिल्कुल अलग तरह से बनाया था, बॉक्स से उसी के अंदर हैंडल बनाया हुआ है। अच्छा, इसी तरह से एक मशीन और जो मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये स्मिथ कोरोना मशीन है। ये बड़ी सुंदर मशीन है, और इसका प्रोडक्ट डिजाइनिंग भी बहुत अच्छा है। इंक्लूड हैंडल है इसमें, हैंडल इसी के अंदर ही लगा हुआ है। हाँ। और ये मशीन जो है प्रोडक्ट डिजाइनिंग के अंदर इसको अव्वल माना जाता है। अच्छा, अब एक मशीन आपको मैं बड़ी अलग तरह की मशीन दिखा रहा हूँ। लगता तो वॉशिंग मतलब सिलाई मशीन, नहीं सिलाई मशीन नहीं है ये मतलब ऊपर से देखे तो सिलाई मशीन जैसा था, लेकिन ये बहुत ही शॉर्ट मशीन है शायद। ये शॉर्ट एंड मशीन है, ये ब्लाइंड लोगों के लिए। जो देखिए दोस्तों, एक और अद्भुत, और आप लोग, मुझे लगता है कि आपने देखी नहीं होगी इस प्रकार की सुंदर मशीन आप आज देख रहे हैं। ये दृष्टिबाधित जो लोग हैं, जो ब्लाइंड है, उन लोगों के लिए उनकी शॉर्ट हैंड मशीन, उनका टाइपराइटर मशीन भी आता है। अच्छा। पर वो अभी हमारे कलेक्शन में नहीं है। और ये उनका, मैं इसे चला के भी दिखाता हूँ आपको। इसके अंदर यहाँ पर एक रोल होता है, फिलहाल रोल नहीं है, मैंने स्ट्रिप लगा रखा है, और ये यहाँ पर पंच करेगा। 6 डॉट इनकी लैंग्वेज होती है। और ये देखिए यहाँ पर मैं जो इस पे पूरा पंच हो गया है। अच्छा, एम्बोस जैसा है। ये हाँ, जो ये दृष्टिबाधित हैं वो इन्हें पढ़ पाएंगे कि ये क्या लिखा है। अच्छा। और सबसे सुखद बात यह है कि यह मशीन भारत में बनी है। अच्छा, मेड इन इंडिया। विच कंपनी? ये एक संस्था है भारत सरकार की, हाँ, जो इसे बनाती है, आर्टिफिशियल लिम्ब मैन्युफैक्चरिंग कॉर्पोरेशन। ये देहरादून और कानपुर में है। अच्छा। और ये उन्होंने वहाँ पर तैयार की है जी। ये जो भी विकलांग रोग होते हैं उनके लिए भी मशीनें बनाते हैं। और ये इसका केस से जो सिलाई मशीन तरीका लुक देता है। ये आपका शौक जो था टाइपराइटिंग का, ये कब से शुरू हुआ? नहीं, टाइपराइटर जैसे मैंने आपको पहले कहा था कि मेरा बाल्यावस्था से टाइपराइटर से पाला पड़ा, उसके बीच में बड़ा हुआ, उसकी आवाज़ के बीच में ही सब कुछ सीखा। पर जो कलेक्शन का दौर है ये 10 साल पुराना है। अच्छा। मतलब एक बार विचार 10-1 साल पहले आया कि ये टाइपराइटर ख़त्म होते जा रहे हैं, और कुछ मेरे पास पिताजी के दिए हुए थे, तो उनको 5-6 मशीन ही थी उस समय। बस वहाँ से इसको शुरू किया कि इसका संग्रह किया जाना है। और अभी इस संग्रहालय में कितने टाइपराइटर हैं? अभी फिलहाल मेरे पास करीब 425 के करीब होना चाहिए। अच्छा। और 20-25 जो हैं ट्रांजिट्स में है, मतलब अलग अलग शहरों में रखे हैं। अच्छा। जो मेरे मित्र लोग समय समय पे मुझे फिर कोई आता है तो वो लेके आ जाता है। क्योंकि मैं कोरियर से या ट्रांसपोर्ट से नहीं बुलाता हूँ। तो करीब 450 टाइपराइटर मान के चले कि है, और इसमें से अधिकतर जो है वो टाइपराइटर वर्किंग कंडीशन में है। मुझे नहीं लगता कि भारत में इस प्रकार का कोई संग्रह होगा या किसी ने किया होगा। नहीं, मैं जहाँ तक मेरी जानकारी है, कुछ लोग हैं जो टाइपराइटर के व्यवसाय से जुड़े थे, उनके पास अच्छे टाइपराइटर हैं, 100-150 हैं। और एक पूना के अंदर, दिल्ली में है, उनके पास करीब 200-250 हैं। एक नासिक में है, उनके पास भी है। पर गिने चुने लोग ने किया, गिने चुने लोगों के पास है। और जो संग्रहालय के रूप में जो स्वरूप देना चाह रहे हैं, ऐसा तो अभी कोई नहीं है। मैं ही चाह रहा हूँ उसे देख उसका। नहीं, कितना सुंदर प्रेजेंटेशन आपने किया है। हर टाइपराइटर को एक सहेजा गया और एक
उसको अपने आप में एक उच्च स्थान दिया आपने। अब फिलहाल तो मैं कोशिश ये कर रहा हूँ कि जितना भी, क्योंकि मुझे अगर म्यूजियम पे इसे ले जाना है हाँ हाँ, तो मुझे भी बहुत चीजें सीखनी पड़ेगी। मतलब कहाँ ले जाना, लोग यहाँ आके देखे तो क्या बुराई है। अब ये तो घर है, घर के अंदर पूरी तरह से इन्हें खुला भी नहीं। अब जैसे सारे देखिए आप, इतने सारे कैसे खोल के दिखाऊंगा आपको। हाँ हाँ, इनमें हर मशीन के अंदर कुछ ना कुछ विशेषता है। अच्छा, भाषाएं अलग अलग, हाँ, जर्मन है, फ्रेंच है, अच्छा गुजराती है, अरेबिक है। अच्छा, तो बहुत सुंदर। उन्हें सबको इसके दिखाया जा सकता हाँ है। नहीं, ठीक बात है। तो इसके लिए तो एक खुली जगह चाहिए, और अगर सरकार इनको अडॉप्ट करती है, सरकार को दे सकते हैं आप। अगर कोई म्यूजियम का अच्छा स्थान मिलता है, हाँ हाँ, और म्यूजियम भी ऐसा म्यूजियम में नहीं चाहता हूँ कि डेड म्यूजियम हो कि हाँ, आए और निकल गए चले गए। हाँ वहाँ नए बच्चे लोग आए, बैठे, हाँ वो टाइप करें, हाँ, वो मशीन के बारे में जानकारी रखें। हाँ हाँ, और मेरे बहुत सारे कलाकार मित्र हैं, उन लोगों ने मेरे को बहुत सारी कृतियाँ बना के दी जो टाइपराइटर से रिलेटेड है। जी, वो सब भी वहाँ प्रदर्शित होंगी। हाँ हाँ, तो एक सॉर्ट ऑफ इंटरेक्टिव रहेगा ये। हाँ, मतलब कि कम से कम 200 लोग प्रतिदिन देखें इसको, और इसको निहारें, और इसके ऊपर पीएचडी करें, इस पर रिसर्च करें कि कैसे एक वो जमाना था। देखिए, म्यूजियम का और जो भी आर्काइव होते हैं, उनका उद्देश्य ये होता है हाँ, कि उन्हें जो स्टूडेंट हैं या जो भी लोग जो रुचि रखते हैं वो उसका अध्ययन करें और उसके बारे में ज़्यादा जानकारी मिले, ताकि कभी और नई तरह की चीज़ को इजाद करना है तो वो लोगों के लिए एक प्लेटफॉर्म मिल जाए। 2 साल हमारे साथ कोरोना में ऐसे बीते, हमें पता ही नहीं था, लेकिन कोरोना तो पहले से ही मौजूद था। देखिए इस मशीन के रूप में, क्या बात है सर, आपके पास कोरोना पहले से ही है। हाँ, ये करीब करीब 100 साल पुराना मशीन है। हाँ हाँ, और ये अमेरिकन मशीन है, और उस समय इसका नाम कोरोना दिया होगा, हाँ, पर कोरोना काल में इसने बहुत साथ दिया मेरा। अमेरिका वालों को पता है कि कोरोना पहले से ही हमारे पास है, और आप देखिए इस म्यूजियम में कोरोना पहले से ही है। ये इतनी छोटी मशीन है, इसकी थोड़ा ब्रीफ दीजिए सर। हाँ, ये बड़ी सुंदर मशीन है, और जो पोर्टेबल मशीन कहते हैं, तो ये रियल पोर्टेबल मशीन है। देखिए मैं इसे बंद कर रहा हूँ, और ये पूरा इस तरह से फोल्ड बंद हो गया, एक ही फोल्ड में बंद हो गया। और इसका वजन मात्र 2.5 किलो है। अच्छा, और मैकेनिकल मार्वल देखिएगा उस समय का, 100 साल पहले का, कि ये मैंने रखा और ये मशीन चालू। अरे वाह, और बड़ी सुंदर मशीन है। A4 पेपर लग सकता है इसमें ना। हाँ, A4 लगेगा इसका ना। जी, जी। 9 इंची का इसका प्लेटन है, हाँ हाँ, और ये एल्यूमिनियम बॉडी में है। अच्छा, ये मेटल नहीं है, ये एल्यूमिनियम के अंदर बना हुआ है, हम्म, एल्यूमिनियम कास्टिंग के अंदर। ठीक बात है। और सर ये तो दुर्लभ खजाना है आपके पास, और ये खजाना आपने सहेज के रखा है। हम लोग तो बहुत खुशकिस्मत है, और मैंने अपने जीवन में आपके साथ इतना रहा हूँ, मैंने अपने जीवन में ये स्टूडियो, ये जो जितनी भी कला संग्रह रखा है, ये अपने आप में एक बोलती तस्वीरें हैं। ये बोल रहे हैं कि हम उस कालखंड से हैं जो हमारे इन शब्दों से कई लोगों ने अपना कैरियर बनाया, कई लोगों ने उन ऊंचाइयों को छुआ। इन ब्रांड को सलाम, रेमिंगटन्स, गोदरेज। तो साथ में चला जाएगा, ये गया, बंद हो गया, दोनों एक साथ ऊपर आ जाएंगे। हाँ? अच्छा, हाँ, जो ऊपर पैक हो जाएगा ये। अच्छा, ये उसका नहीं तो स्टोरेज है ना, स्टोरेज के हाँ, लिए, storage स्टोरेज के लिए। अच्छा यहीं पे हैंडल इसमें। अच्छा, ये वाला कौन सा मॉडल है सर? ये हर्मिस मॉडल है। ये जर्मन मशीन है, और जो बहुत समृद्ध लोग थे, अच्छा, तो उनका स्टेटमेंट हुआ करता था। हम्म, तो कुछ मशीनें जो थी वो अपना अलग से ब्रांड की पहचान रहती थी। उसमें एक हर्मिस भी है। इसका जो केस आपने देखा, बड़ा सुंदर लेदर का केस बना हुआ है। प्रीमियम ब्रांड था उस जमाने में। अच्छा, और ऐसी बहुत सारी मशीन जो उनके सब मशीनों के लेदर केस होते थे, और ये बड़ी सुंदर मशीन है हर्मिस। शायद मुझे लगता है ये आपने बहुत चलाई है अपने कार्यकाल में। मेरे कार्यकाल यही में- थी ना आप? नहीं, मैंने ब्रदर चलाई थी, जापानीज मशीन थी। अच्छा, और जो मैं जिस पे सीखा वो मशीन ये रही जो मेरे पिताजी ने मुझे दी थी। ये 1890 की मशीन, जो अभी कलेक्शन में सबसे पुरानी मशीन है। ये आइडियल मशीन है, अमेरिकन मशीन है, आइडियल। पर चूंकि ये बहुत खराब कंडीशन में है, इसका रेस्टोरेशन बहुत मुश्किल से अब होगा। रिपेयरिंग भी नहीं होती शायद, ये है ना? मैकेनिक बस खत्म हो गए, अच्छा, बनाने वाले नहीं अच्छा, है, सुधारने वाले नहीं है, हाँ, टाइपराइटर बनने ही बंद हो गए हैं। ठीक बात है। और आपने जिस पे अपने जीवन में सबसे पसंदीदा मशीन जो थी, आपने जिस पे काम किया, वो कौन सी है सर? वो मशीन है, मुझे तो खोजना होगा। वो इतनी सारी मशीनों के बीच में है शायद।
लेकिन ये संग्रहालय में आप मत देना, ये अपने पास। चलो ठीक है, कोई बात नहीं, आपने बता दिया, उतना ही काफी है। नहीं, संग्रहालय में तो सब रहेगी मशीन। नहीं, पर वो वाली मशीन मत देना आप। नहीं, मैं रख के क्या करूंगा, मेरा संग्रहालय मेरा ही है नहीं, और संग्रहालय पब्लिक का है। वहाँ तो हर चीज वो होना चाहिए जिसकी जानकारी उन्हें मिले। हाँ। एक मशीन, ये बड़ी आपको इस मशीन के बारे में बताता हूँ। ये ऑलिवेटी मशीन है, हाँ। इटली की मशीन है। और ये आप ये पोस्टर को थोड़ा क्लोजअप कीजिएगा, ये लेक्सिकॉन मशीन है। इसका पोस्टर डिजाइन भी देखिएगा, कितना इन्होंने बताया कि इसकी कीज कितनी स्मूथ है। उसके लिए उन्होंने उसको एक बॉल है ना उसको दिखाया। हाँ। और ये नीचे लिखा है मोमा, ये म्यूजियम ऑफ मॉडर्न आर्ट है अच्छा। न्यूयॉर्क में। उसके अंदर एक सेक्शन है जो इस कंपनी को डेडिकेटेड है। और इस कंपनी के बहुत सारे फीचर्स, मतलब पोस्टर, डिजाइन, फैक्ट्री के ड्राइंग्स और मशीन है, वो सब आर्ट ऑब्जेक्ट मान के वहाँ डिस्प्ले की हुई है। अच्छा अच्छा, तो ये बड़ी इंटरेस्टिंग चीज है। अरे वाह। इसमें वो वैलेंटाइन मशीन, जो लाल मशीन आपने हाँ, देखी थी, वो भी है। अच्छा अच्छा अच्छा। अच्छा जी, जब टाइपराइटर का इन्वेंशन हुआ जी, तो सबसे पहले मैकेनिकल मशीन, जो जितनी मशीन अभी अधिकतर आपने देखी है हाँ वो सारी मैकेनिकल है, जो सारी लीवर पे, स्प्रिंग पे, उस पे काम करती रही। जी। उसके बाद एडवांसमेंट हुआ और 1950 के अंदर करीब करीब उसमें जो मशीन में एडवांसमेंट हुआ वो इलेक्ट्रिक का हुआ। जी। तो वो इलेक्ट्रिक मशीन में आपको भी दिखाता हूँ उसके बाद में। और उसके बाद हुआ इलेक्ट्रॉनिक, जो बाद वाली एज में आया, जो 1980 के करीब आ गया। तो ये मशीन जो है, ये ब्रदर का मशीन है। क्या बिजली से चलती थी ये? इसमें सेल भी लगते हैं सेल और अपने अडॉप्टर लगा के भी काम होता है। अच्छा, पावर से भी चलती? पावर से भी चलती है। अरे वाह। और यहाँ पर से शुरुआत हुई, जो एक लाइन 20 अक्षर 25 अक्षर डिस्प्ले की, हाँ। इसको आप इरेज कर सकते थे, एडिट कर सकते थे। अच्छा। जबकि उस वाली मशीन के अंदर आपको बैक स्पेस करके वाइटन लगा के ठीक करना होता था। हाँ, एक बार छप गया तो छप गया। और ये इसके बाद यहाँ से फिर मशीनें शुरू हुई। और यहीं के बाद फिर कंप्यूटर की शुरुआत हुई। तुरंत कंप्यूटर इसके बाद। अरे वाह, ये बड़ी सुंदर मशीन, हल्की फुल्की बिल्कुल। हाँ देखिए दोस्तों, ब्रदर का बहुत ही लेटेस्ट उस जमाने का मॉडल। कुछ तो टेबलों के नीचे भी सेक्शन बने हुए हैं, तो वो तो क्योंकि ये तो जगह थी आपके पास तो आपने रख दी, नहीं तो कहाँ रखते इतना बड़ा? ये दुर्लभ खजाना। सर ये नई चीज क्या है? हाँ, ये बी टाइपराइटर है, तोशिबा का है। ये 1945 का मशीन है। हाँ। और ये अपने हिरोशिमा में मेरे फेसबुक मित्र हैं। हाँ। तो ये उनकी तरफ से मुझे गिफ्ट पे आया है। अच्छा। और इसके अंदर रिबन नहीं चलता, रिबन मशीन नहीं होता है। और ये डायरेक्टली इंक पैड के थ्रू इस पर प्रिंट होता है। तो ये इस तरह से प्रिंट होता है। इसमें इंग्लिश होता है, जापानीज है और चाइनीज है, 3 भाषाएं इसके अंदर है। तो ये जो है, ये अलग अलग प्लेट्स भाषाओं है। के, हाँ, ये अलग अलग भाषाओं की ओहो वो है। ओहो, इसके अंदर लैंग्वेज लिखी हुई है। इसमें लैंग्वेज लिखी। तो ये कितनी लैंग्वेज का होगा करीब? ये 3 लैंग्वेज का। 3 लैंग्वेज का। अरे वाह। इसी तरह से ये एक नीचे एक मशीन आप जो देख रहे हैं, ये इंडेक्स मशीन है, जो फैक्ट्री के अंदर वो रखा जाता था। हाँ। अपना वर्कर्स का रिकॉर्ड रखा जाता था। अच्छा, ये पंचिंग मशीन जैसे आज डिजिटल हो गया है। डिजिटल हो गया। तो ये देखिए दोस्तों, उस जमाने की मैग्नोन पंचिंग मशीन, जर्मन मशीन है जो इसी तरह से यहाँ आप एक मशीन देख रहे खूबी हैं, बनाया गया है। हाँ। ये मर्सिडीज का मशीन है। अरे वाह। जो अपना कार बनाते थे, हाँ। ये उन्हीं का मशीन। एक मशीन और है, वो दिखाता हूँ मैं। जी सर। नीचे भी एक तो बड़ा सुंदर मॉडल लगा है। ये रेमिंगटन का एक मॉडल है। हाँ। और इसी तरह से एक ऑलिवेटी इटालियन मशीन है। हाँ। ये क्या है सर? ये फ्रैंकिंग है, जो अपने बैंक करेंसी के अंदर करेंसी का जो वो पैकेट बनता था, उसके ऊपर परफोरेटेड एक वो आता था। अच्छा। कुछ इस तरह की मशीनें भी मैंने इकट्ठी कर रखी है। अरे वाह। जिसमें कैलकुलेटर है। हाँ। ये कैलकुलेटर आप देखिएगा, इस तरह का बैंक में यूज होता था। ये 1980-82 तक तो होता था। ये वाला ये रखा है फेसिट का। जी। बोला कि ये कैसे कैलकुलेट करता था? मैन्युअली इस तरह से ये फिगर होके इसको यहाँ से, ये अभी फिलहाल लॉक है, कोई बात नहीं, तो यहाँ पर फिगर आ जाता था। उसको घुमाने के बाद टोटल हो जाता था। ओके। अरे वाह। ये एक और छोटा सा, ये तो पिगी बैंक है, स्पेशल बच्चों के लिए। तो उनको हमारे लिए तो नया कलेक्शन है। हम लोग तो
मतलब बहुत मंत्रमुग्ध हो गए आज देखकर। ये सर ये क्या है? मर्सिडीज का जो मैं मशीन कह रहा था, हाँ। ये भी 1922 का मशीन है, फुल्ली वर्किंग है। हाँ। और ये उस समय बम्बई के अंदर इनका शोरूम था, अच्छा। वहां से बेचते थे। हाँ हाँ। ये वाला क्या है प्रोडक्ट? ये मशीन का भी निकाल रखा है, इसको रिपेयर कर रहे हैं। अच्छा, किसी इसका पार्ट है? पार्ट है ये, उसका कैरेज है। देखिए दोस्तों, जहां नजर जाएगी वहां तक मशीन है। अच्छा, ये स्वीडिश मशीन है। और ये भी इसका शायद मुझे लगता है बड़ा पेपर लगता होगा, A3। हाँ, इसका A3 पेपर है। हाँ हाँ। और इससे भी बड़ा जो अकाउंट्स के लिए लगता था एक मशीन, और मैं आपको दिखाता हूँ जी। इसी तरह से ये बड़ी इंटरेस्टिंग मशीन देखिएगा आप। ये ओलिवेटी इटली की मशीन है। हाँ हाँ। और इस पे देखिएगा उस समय क्योंकि हिंदी में लिखा है उन्होंने तो। हाँ? उन्होंने जब भारत के लिए मशीन बनाई, हाँ। और ये हिंदी का कीबोर्ड है जी। तो उन्हें ऐसा लगा कि शायद हम भारत में जा रहे हैं, जिस देश में जा रहे हैं वहाँ के लोग उतनी भाषा को प्रेम करते होंगे। ठीक बात है। तो उन्होंने अपना ब्रांड नेम देखिएगा, इसको क्लोजअप कीजिएगा, ये ओलिवेटी भी हिंदी में लिख के दिया। ओहो। और उसी के साथ उन्होंने जो डीलर है, मुंबई का डीलर, बच्छा राम ट्रेडिंग कॉर्पोरेशन, ये जो अभी आज बजाज कंपनी है, हाँ। ये उनकी पेरेंटल कंपनी। अच्छा अच्छा अच्छा। तो ये, और उसका नाम भी उन्होंने इंग्लिश में, हिंदी में लिख के दिया। ओलिवेटी इव रेवा इटालिया। अरे वेरी नाइस। रेवा शहर का नाम, गांव का नाम है। अच्छा अच्छा अच्छा, इटली के। हाँ जी। जहां तक नजर दौड़ाएं वहां तक टाइपराइटर खुद बैठे हुए हैं अपनी सजीवता को लेकर, अपनी जीवटता को लेकर। एक जमाना था इसके बिना सब कुछ अधूरा था। कोर्ट में जब घुसते थे टक टक की आवाजें, किसी का एफिडेविट, किसी की जमानत, किसी की शादी और किसी का तलाक भी। किसी का तलाक, किसी की तारीख आगे बढ़ गई। ये वही लोग हैं जो जज साहब की कुर्सी के ठीक बाजू में शोभायमान होते थे। ये वही टाइपराइटर है जो व्हाइट कॉलर लोग जो थे बड़े गर्व से इनको अपने पास रखते थे। अब मैं कितनी बार कैमरा घुमाऊं और कहां तक घुमाऊं, हर कोने में सजे हुए हैं। बस इनको एक सुंदर प्लेटफॉर्म चाहिए। अगर सरकार से हम गुजारिश करते हैं कि इनके लिए एक ऑडिटोरियम, इनके लिए एक बढ़िया सा म्यूजियम, जहां सभी स्टूडेंट, जहां आने वाली पीढ़ी इनको देख सके, इनको निहार सके और उस कालखंड को जान सके कि हम भी एक दिन राजा थे। धन्यवाद सर आपको। नमस्कार पंचाल जी, थैंक यू वेरी मच। आपने मेरी जानकारी लोगों तक पहुंचा देंगे तो अच्छा है, लोगों को भी जानकारी मिलेगी। और उनके पास जो मशीनें हैं वो मशीनें भी मेरे पास आ जाएगी। जी। क्योंकि इस संग्रह के अंदर बड़ी खुशी की बात है कि करीब 150 मशीनें जो हैं वो इंदौर के या बाहर के शहरों से मुझे उपहार में मिली है। दोस्तों, आज जो लीडर स्टोरी हम लोगों ने की है वो कोई लीडर नहीं, हमारे लिए सुपर लीडर है। मैं तो सामान्य व्यक्ति हूँ और आप लोगों का साथी हूँ, और ये मेरा प्रयास है। और आप इसको माइलेज दे रहे हैं, ये अच्छी बात है। और मुझे बड़ी खुशी है कि मैं एक लंबा समय मेरे साथ आप रहे और आज जीवन की अच्छी ऊंचाइयों पर है। तो मेरी शुभकामनाएं। दर्शकों, मैं आज जो हूँ, जो भी हूँ, सर की वजह से हूँ। सर ने मुझे बचपन में अपनी उंगली से मेरी उंगली पकड़कर सिखाया कि बेटा जीवन में, करियर में कैसे आगे बढ़ना, और उसी करियर को मैंने चुना, बहुत मेहनत करी, इनके मार्गदर्शन में चला, और आज जिस मुकाम पर हूँ वो कुछ भी नहीं है मेरे लिए, सर मेरे साथ है, इसलिए मैं यहाँ हूँ। हम सब साथ हैं। ये बड़ी खुशी की बात है कि ऐसे पत्रकार और एंकर और ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं, पर एक कलाकार जो है जिसने अपना करियर कला से चालू किया है, वो द लीडर स्टोरी के कंसेप्ट के ऊपर काम कर रहा है। वो बहुत बारीकी से, गहराई से उन सब चीज़ों को समझेगा जो एक व्यक्ति के जीवन में उसे आगे बढ़ाने में, ले जाने में सहायक होती है। ये आपका अच्छा प्रयास है। द लीडर स्टोरी को मेरे सभी मित्र लोग, मैं चाहूँगा कि वो पसंद करें, क्लिक करें, फॉलो करें और अपने मित्रों को शेयर करें। धन्यवाद पंचाल जी। थैंक यू सर।